हाय गाइस, दिस इज आयुष एंड यू आर वाचिंग एजे 9017। यहाँ हम बात करते हैं टेक्नोलॉजी की इन द इजीएस्ट वे पॉसिबल। नो टेक स्पेक्स, हेंस नो कंफ्यूजन। तो आज हम बात करने वाले हैं अबाउट द एप्पल मैजिक कीबोर्ड फॉर द आईपैड प्रो। तो बेसिकली ये दो साइजेस में आता है, फॉर 11 इंच एंड 12.9 इंच आईपैड्स। तो विच एवर आईपैड साइज यू हैव, तो उसके हिसाब से आप ये ऑर्डर कर सकते हो। तो वैसे तो मैं इसे ऑलमोस्ट 10 दिन से यूज कर रहा हूँ, बट मैंने वापस से इस कीबोर्ड को बिल्कुल उसी तरीके से पैक कर दिया जैसे कि ब्रांड न्यू आता है, सो दैट पहले तो मैं आपको एक अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस दे पाऊँ इसका, और उसके बाद वील टॉक अबाउट थिंग्स दैट आई लाइक्ड अबाउट इट, देन वील टॉक अबाउट थिंग्स दैट आई डिसलाइक्ड अबाउट इट, एंड देन वील टॉक अबाउट कि इज दिस 27,900 रुपीज आईपैड कीबोर्ड वर्थ योर मनी और नॉट। सो एवरीथिंग अबाउट दिस, लेट्स फाइंड आउट।
Now let's talk about things that I liked most about this keyboard, starting with its design. तो ये दिखने में बहुत ही सुंदर लगता है और ये बहुत ही फ्यूचरिस्टिक लगता है. आई मीन देयर आर टाइम्स कि जब मैं लेट्स से मैं कुछ भी कर रहा हूँ अपने आसपास और एकदम से मेरी अगर इसके ऊपर नज़र पड़ती है तो देयर आर टाइम्स जब मैं सिर्फ इसे देखता रहता हूँ. मतलब दिस लुक्स सो गुड, सो फ्यूचरिस्टिक. जो इसकी स्क्रीन है ऐसा लगता है ये हवा में यू नो जैसे लेविटेट कर रही है और देयर इज अ लॉट ऑफ डिस्टेंस बिटवीन कीबोर्ड एंड द स्क्रीन. तो अब जैसे हम हमेशा से लैपटॉप्स देखते आए हैं या कोई भी ऐसी चीज़ जिसके अंदर की कीबोर्ड और एक स्क्रीन है, तो वी आर नॉट यूज्ड टू सी दिस कि भाई उसके बीच में इतना सारा गैप हो. तो ये बहुत फ्यूचरिस्टिक सा लगता है. मतलब आई डोंट नो, जब तक आप ये खुद यूज़ नहीं करोगे, आप सामने से देखोगे, तब तक आप ये समझोगे नहीं. बट दिस लुक्स स्ट्रेट फ्रॉम द फ्यूचर और it's altogether a different experience when you use it. तो in terms of design, it's a 10 out of 10. प्लस इसकी जो क्वालिटी है कीबोर्ड की, it is very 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 high quality material. मतलब आई डोंट नो कि ये एग्जैक्टली क्या मटीरियल है, बट ये थोड़ा रबर जैसा फील होता है. अगर आपके पास एप्पल वॉच है और आपने वो सिलिकॉन बैंड एप्पल का वो पहना हुआ है, तो ये उससे रिजेंबल करता है. आई एम नॉट श्योर कि एग्जैक्टली वो है कि नहीं, बट इट इज़ क्लोज टू दैट. तो कहीं ना कहीं एक मेरे मन में डर जरूर रहता है कि यार कहीं इसके ऊपर ऑयल मार्क्स ना आ जाएं या यू नो ये कट ना जाए या कुछ भी. सो यू हैव टू बी अ लिटिल केयरफुल अबाउट दिस. बट प्रोडक्ट क्वालिटी और जो मटेरियल क्वालिटी है दैट इज टॉप नॉच. दूसरी चीज़ जो आई रियली लाइक्ड अबाउट दिस कीबोर्ड इज इसका कीबोर्ड टाइपिंग एक्सपीरियंस. अब यार कीबोर्ड है और अगर टाइपिंग एक्सपीरियंस ही उस पर अच्छा ना हो तो इट समहाउ डिफीट्स द वेरी पर्पस ऑफ द प्रोडक्ट. तो आई एम वेरी हैप्पी कि इसके ऊपर मुझे टाइप करने में बहुत मजा आता है. सो दिस कीबोर्ड इट्स वेरी फॉर इफ यू आर अ पर्सन लाइक मी यू विल लव टाइपिंग ऑन इट. क्योंकि इसके अंदर एक तो वो डेप्थ है कीज के अंदर, तो जब भी वो प्रेस होती है आपको पता लगता है कि हाँ आपने कुछ अच्छे से अपने कीज वगैरह प्रेस करी है. प्लस वो क्लिक जो साउंड होता है वो टक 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 टक, तो वो भी इसका काफी सेटिस्फैक्टरी है. सो इट्स फन टू टाइप ऑन इट. Pretty satisfactory, don't you think? Anyway, I have like big hands. This is what people tell me. For a 11-inch iPad, this keyboard does look small. I mean, कभी-कभी मुझे लगता है कि स्पेस की थोड़ी कमी है. स्पेशली आई फील जो ट्रैक पैड है वो भी मुझे छोटा लगता है. बट एप्पल इज वेरी गुड एट देयर ट्रैक पैड्स. तो आप इसे यूज करोगे तो आफ्टर 4-5 days यू विल नॉट मिस इट कि हाँ यार कि ये बहुत छोटा है या आप इसे ढंग से यूज नहीं कर पा रहे या जेस्चर्स ढंग से इस पर वर्क नहीं कर रहे. ऐसी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी. इट इज एज गुड एज अ मैक्स ट्रैक पैड और द टाइपिंग एक्सपीरियंस इज स्लाइटली क्लोज टू वॉट यू हैव ऑन अ मैक. सो ओवरऑल आई एम वेरी मच सेटिस्फाइड विद द टाइपिंग एक्सपीरियंस. आई नो अभी हम सिर्फ इसके पॉजिटिव्स की बात कर रहे हैं, बट वन थिंग दैट आई मिस हेयर ऑन दिस कीबोर्ड इज एस्केप की. इसके अंदर यार एस्केप की नहीं है, तो वो कभी कभी थोड़ा सा इरिटेटिंग हो जाता है. विच आई एम प्रीटी श्योर कि जब भी नेक्स्ट ये लोग आईपैड मैजिक कीबोर्ड अनाउंस करेंगे उसके अंदर ये एस्केप की जरूर डालेंगे. तो जब भी अब आपको बैक जाना होता है, कुछ भी करना होता है, तो आपको जेस्चर्स की जरूरत होती है. मतलब वो 3 फिंगर स्वाइप अप आपको करना पड़ता है टू गो बैक इंस्टेड ऑफ एन एस्केप की. तो टाइपिंग करते हुए अगर आपको वहीं एस्केप की मिल जाता तो कन्वीनियंट हो जाता, बट वो मिसिंग है. बट then again I'm very much happy with this keyboard, so no problems there. छोटी सी चीज है बट अगले उसमें करेक्ट हो जाएगी. तीसरी चीज which really makes this keyboard worth the money is कि इसके अंदर स्मार्ट कनेक्टर है. तो ये जो 3 पिन्स देख रहे हो और ये 3 डॉट्स देख रहे हो, यही आपको आपके आईपैड के पीछे भी दिखेगी. तो यही तरीका है जिससे कि ये कीबोर्ड कम्युनिकेट कर पाता है विद द आईपैड. तो अब होता क्या है कि अगर आप कुछ भी टाइप कर रहे हो या अगर आप ट्रैक पैड को यूज कर रहे हो तो जो आपको 0 लैग दिखेगा. मतलब आपने यहाँ पे कुछ टाइप करा, वहां आपको सामने स्क्रीन पे दिखा. यहाँ पे आपने माउस मूव करा, वहां सामने माउस मूव हुआ. अब यही चीज अगर आप बाकी कीबोर्ड्स वगैरह में देखोगे जो कि अवेलेबल है मार्केट में. फॉर एग्जाम्पल मेरे पास यहाँ पे एक और कीबोर्ड है विच इज जैग स्लिम बुक गो. तो ये भी सेम कंसेप्ट पे ही बना हुआ है कि आई मीन कहेंगे दिस इज योर आईपैड
और दिस इज़ योर कीबोर्ड, और बहुत कन्वीनियंटली आप इसे कनेक्ट करके आप यूज़ कर सकते हो। बट ट्रस्ट मी, इट्स अ पेन इन द बैक, क्योंकि आई मीन सी, इट्स अ गुड कीबोर्ड, इट्स अ वेरी गुड कीबोर्ड, मतलब वही आपको सब टाइपिंग एक्सपीरियंस वगैरह सब एकदम बढ़िया है। बट देन देयर इज अ लैग वाई, बिकॉज ये कनेक्ट होता है थ्रू ब्लूटूथ। तो अब क्योंकि ये कीबोर्ड ब्लूटूथ से कनेक्ट होता है आपके आईपैड से, तो जब भी आप कुछ भी टाइप कर रहे हो तो एक स्लाइट डिले होता है। ठीक है, मे बी कीबोर्ड में आपको वो इतना ज़्यादा इरिटेटिंग ना लगे, बट व्हेन यू आर ट्राइंग टू यूज़ अ ट्रैक पैड तो वो इतना सरदर्द है कि आप खुद सोचो, आप अपने कीबोर्ड, आप अपने ट्रैक पैड पे आप ऐसे उंगली मूव कर चुके हो, एंड देन व्हेन यू लुक अप, देन यू नोटिस कि अब वो ऐसे मूव हो रहा है। आई डोंट नो, ये आपको मैं शायद ऐसे नहीं समझा पाऊंगा। जब आप एक ब्लूटूथ कीबोर्ड एंड ट्रैक पैड आप अपने आईपैड से कनेक्ट करोगे, आप तब उस पर एक्सपीरियंस देखो, और एक आप आईपैड, मतलब जो ये मैजिक कीबोर्ड है, आप इसको आप कनेक्ट करके देखो, जमीन आसमान का डिफरेंस है। मैं नेग्लिजिबल डिफरेंस नहीं बोल रहा, मैं कह रहा हूँ जमीन आसमान का डिफरेंस है। इट्स अ सिग्निफिकेंट डिफरेंस। तो दिस वॉज प्राइमरीली वन ऑफ द रीजंस कि ये मेरे पास ऑलमोस्ट 1.5-2 साल से पड़ा है और मैं इसे कभी भी यूज नहीं कर रहा। तो ये 7-8 हज़ार रुपये का मैं लिया था, और ये पूरे वेस्ट है मेरे पैसे। बट जो ये मैंने नया अब ये मैजिक कीबोर्ड वाला जो ये एप्पल का जो लिया है स्मार्ट कनेक्टर, ये भाई पैसा वसूल है मेरे हिसाब से। और इफ यू थिंक कि जो ये 27-28 हज़ार का एप्पल का मैजिक कीबोर्ड है, इट इज टू एक्सपेंसिव फॉर यू, देन टू एक्सपेंसिव फॉर यू क्या, सभी के लिए बहुत महंगा है ये, मुझे पता है मैंने कैसे लिया है ये। एनीवे, तो इसका एक बहुत अच्छा ऑल्टरनेटिव है फ्रॉम अ कंपनी कॉल्ड लॉगिटेक या लॉजिटेक, जैसे भी अभी से बोलना चाहूँ। तो इसका भी आता है ऐसा ही कीबोर्ड। तो आई थिंक वो 9-10 हज़ार रुपये सस्ता है, इंडिया में अवेलेबल नहीं है, आपको यूएसए से इंपोर्ट करवाना पड़ेगा। सो इट्स ऑल्सो अ गुड ऑप्शन, बट समवेयर आई फेल्ट कि इंपोर्ट करवाना और वो सारी भसूड़ियाँ, उससे बढ़िया है फिर मैंने यही वाला परचेज करा। बट इट्स अ वेरी गुड ऑल्टरनेटिव, अगर आपको वो समझ आता है, पसंद आता है, तो मैं नीचे लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, इफ़ यू वांट टू चेक इट आउट। तो दैट्स अनदर थिंग। सो ये 3 बहुत ही बड़े मेजर रीजंस हैं विच मेक्स दिस आईपैड प्रो का मैजिक कीबोर्ड अ पिक फ्रॉम माई साइड। और ऐसा तो नहीं है कि हर चीज़ इस दुनिया में परफेक्ट है। सो नाउ लेट्स जस्ट टॉक अबाउट थिंग्स जो कि मुझे इसके बारे में कुछ खास अच्छी नहीं लगी। सो पहली चीज़ जो मुझे इस कीबोर्ड के बारे में नहीं अच्छी लगी वो है इसका Type-C USB पोर्ट। अब यू मस्ट बी थिंकिंग कि यार इसके अंदर बुरा क्या है, मतलब एक तो आपको एक कीबोर्ड के अंदर ही Type-C पोर्ट मिल जाता है, तो भाई इससे बढ़िया तो कोई चीज़ ही नहीं है। तो यस, ऑन पेपर्स एंड जब आप इसे पहली बार देखते हो एज अ फर्स्ट इंप्रेशन तो लगता है कि हाँ यार ये कितनी कमाल की चीज़ है, बट व्हेन यू गेट डाउन टू इट देन यू रियलाइज कि शायद इसकी इतनी कोई यूटिलिटी नहीं है। तो है क्या कि यू कैन यूज दिस पोर्ट टू चार्ज योर आईपैड ऑब्वियसली, बट देन इससे जो चार्जिंग होती है दैट इज टेरिबली स्लो। मतलब आप ये समझ लो कि अगर मान लो डायरेक्टली अगर मैं आईपैड के अंदर एक फास्ट चार्जर कनेक्ट कर रहा हूँ तो मे बी विद इन 40 to 45 मिनट्स मेरा आईपैड पूरा चार्ज हो जाता है फ्रॉम 20% to 100%। बट अगर यही मैं स्मार्ट कनेक्टर, मतलब इस वाले कनेक्टर के थ्रू करूँगा जो कि कीबोर्ड के अंदर है, तो आप ये समझ लो कि 2 घंटे में भी ये 5 या 6% चार्ज होता है। तो इट इज़ टेरिबली स्लो। और दूसरा जो चीज़ जान के लिटरली मेरा दिल टूट गया वो ये है कि आप इस USB Type-C पोर्ट को आप नहीं यूज़ कर सकते टू कनेक्ट योर हार्ड ड्राइव्स या अदर USB Type-C एक्सेसरीज। मैंने इसे कनेक्ट करने का ट्राई करा बट देन ऑब्वियसली इट डिडंट वर्क। तो अगर आपको अपना कोई भी हार्ड ड्राइव वगैरह या कोई और आपको Type-C वाली एक्सेसरी कनेक्ट करनी है तो यू हैव टू कनेक्ट इट थ्रू द आईपैड का जो मेन पोर्ट है उसी से। तो कहीं ना वो थोड़ा सा अजीब लगता है। आई मीन मैंने आपको बताया कि इस कीबोर्ड का सबसे बड़ा जो एडवांटेज है, जो इसका सबसे बड़ा मुझे सबसे अच्छी जो चीज़ लगी दैट इज़ कि एस्थेटिकली ये कितना ब्यूटीफुल है और यू नो कितना फ्यूचरिस्टिक लगता है एंड एवरीथिंग। अब इमेजिन आपने इसे अपने डेस्क पे रखा हुआ है और अब आपको इसे हार्ड ड्राइव कनेक्ट करनी है तो ये आईपैड से ऐसे यूं ऐसे टंगी हुई रखी हुई है, तो मतलब बट देन यू कैनॉट कंप्लेन क्योंकि जो ये कीबोर्ड है वो स्मार्ट कनेक्टर जैसे मैंने आपको बताया उससे कनेक्ट होता है। सो ऑब्वियसली इट इज़ नॉट पॉसिबल कि आप इतना सारा डेटा सिर्फ उस
स्मार्ट कनेक्टर से अपने आईपैड में आप ट्रांसफर करो एंड एवरीथिंग। सो ये सब चार्जिंग के लिए यूज़ होता है, तो वो जो पर्पस है वो ये कर रहा है, बट वो अभी टेरिबली स्लो है। तो मे बी इन द फ्यूचर आइट्रेशंस ऑफ मैजिक कीबोर्ड शायद इसके अंदर फास्ट चार्जिंग आ जाए। तब तक के लिए मुझे एज सच इसकी कोई यूटिलिटी नहीं लगी। सो दैट इज वन डीमेरिट आई सॉ इन दिस कीबोर्ड। देन द सेकेंड थिंग जो कि मुझे इसके अंदर मिसिंग लगी वो है एक कंप्लीट प्रोटेक्शन। अब है क्या कि अब ये अगर आप इस कीबोर्ड को देखोगे तो ये आपको फ्रंट और बैक से तो प्रोटेक्शन देता है, बट जो फ्रेम है आईपैड का वो पूरा एक्सपोज्ड है। और आई डोंट थिंक सो कि अगर आप ये कीबोर्ड के साथ अगर आप अपने आईपैड को, भगवान ना करे, आप इसे गिराते हो नीचे जमीन पे, तो आई डोंट थिंक सो कि आपको ज्यादा प्रोटेक्शन दे पाएगा। डेंट्स एंड एवरीथिंग आर कंफर्म्ड आपके आईपैड पे। अब जो मैं आपको इसका कंपेटिटर बता रहा था फ्रॉम अ कंपनी कॉल्ड लॉगिटेक या लॉजिटेक, वो आपको एक 360 डिग्री प्रोटेक्शन देता है, विच इज अ गुड थिंग। तो वो एक थोड़ा रगेड है, थोड़ा स्टर्डी है। तो इफ यू आर अ काइंड ऑफ अ पर्सन हु गिव्स हु कैन टेक केयर ऑफ देयर गैजेट्स, कि हाँ यार मैं संभाल के रखूंगा, जैसे आई एम वन ऑफ देम, तभी मैंने ये वाला कीबोर्ड लिया। मुझे पता है भाई मैं इसे संभाल के रख लूंगा, मैं इसे गिरने दूंगा, अपनी जान से ज्यादा अपने आप से चिपका के रखूंगा, तो ठीक है। बट अगर आप थोड़े से क्लमजी हो या आपसे चीज़ें थोड़ी गिर जाती हैं, तो आई वुड सजेस्ट कि इंस्टेड ऑफ दिस कीबोर्ड यू शुड सेव योर मनी एंड गेट ऑलमोस्ट द सेम एक्सपीरियंस विद लॉजिटेक वाला जो इनका कॉम्बो टच कीबोर्ड करके आता है। तो आप वो ले लो, वो आपके लिए ज़्यादा बेटर है। उसमें आपको 360 डिग्री प्रोटेक्शन भी मिलेगा, थोड़ा रगेड भी है, और स्मार्ट कनेक्टर वगैरह उसके अंदर भी है, तो वो आपके लिए बेटर ऑप्शन रहेगा। प्लस वो कंपैरेटिवली चीपर भी है, तो that might be a better option for you. Now last but not the least and the very obvious, इसका price. This is very expensive. I mean this is stupidly expensive. मतलब आप ये सोचो, एक ब्रांड न्यू आईपैड जो कि स्टार्ट होता है आईपैड प्रो 11 इंच जो M1 वाला है, जो बेसिक है, वो आपको 60-65 हज़ार का मिलता है। और मैं भी यूज़ कर रहा हूँ आईपैड प्रो 11 इंच 2018 वाला मॉडल। तो वो अगर आप आज मार्केट में अगर आप सेकेंड हैंड लेने जाते हो तो आपको 45 to 50,000 का पड़ जाता है। और ये कीबोर्ड जो कि मतलब एक प्रोटेक्टर है फॉर योर आईपैड, इट कॉस्ट 30,000, ऑलमोस्ट 30,000 रुपीज। तो विच इज लाइक 50% द प्राइस ऑफ द लेटेस्ट आईपैड, अगर उसका मैं बेसिक मॉडल की अगर मैं बात करूँ तो दिस इज वेरी एक्सपेंसिव एज ए कीबोर्ड। तो ठीक है, ये दुनिया भर की यूटिलिटी प्रोवाइड करता है, आपके ये आईपैड को एक ऑलमोस्ट एक लैपटॉप में कन्वर्ट करता है, ऑलमोस्ट, नॉट कम्प्लीटली। तो ठीक है, इसके अपने फीचर्स हैं, अपनी यूटिलिटी है, बहुत प्रीमियम है, बहुत अप मार्केट है, सब कुछ ठीक है। बट स्टिल मुझे लगता है कि ये अभी भी बहुत एक्सपेंसिव है। आई जस्ट वॉन्टेड टू ट्राई इट आउट, तो इसे मैंने ले लिया, वो भी 1-1.5 साल वेट करने के बाद, बहुत सोचने समझने के बाद मैंने ये लिया है। और अभी मुझे लग रहा है कि हाँ ठीक है, इट्स गुड, आई एम एंजॉइंग इट, बट समहाउ अभी भी वो दिए हुए पैसे चुभ रहे हैं कि हाँ यार महंगा तो है। और आपको पता है इसकी कॉस्ट बस यहीं पे खत्म नहीं हो जाती, अभी तो और भी एडेड कॉस्ट्स हैं। अब जैसे आप इसका कीबोर्ड जो आप देख रहे हो, अब आपको हर समय डर लगा रहता है कि यार 30,000 का ये प्रोटेक्टर है, कीबोर्ड प्रोटेक्टर है ये मैजिक कीबोर्ड, तो कहीं ये कीज इसकी खराब ना हो जाए। तो इसके लिए मैंने एक सिलिकॉन कीबोर्ड प्रोटेक्टर मंगवाया, एक वो एडेड कॉस्ट है। फिर जो इसका ट्रैक पैड है, अब ट्रैक पैड को भी भाई उसके ऊपर ऑयल मार्क्स ना रह जाएं, तो इसको मुझे वो इसके ऊपर पूरा मैट लैमिनेशन करवानी पड़ी है, तो एक वो एडेड कॉस्ट है। और जैसे मैंने आपको बताया, इसका मटेरियल वो थोड़ा रबर सा है, थोड़ा मतलब हाई क्वालिटी रबर है, बट जो भी है आपको उसके ऊपर स्क्रैचेस और कटने के वो डर वर लगा रहता है। तो इसलिए इस पूरे कीबोर्ड प्रोटेक्टर के लिए भी मैंने एक प्रोटेक्टर लिया है। तो मतलब एक तो पहले आप आईपैड लो, आईपैड के ऊपर आप टेम्पर्ड लगवाओ, और उसके बाद उसके लिए जो आप कीबोर्ड ले रहे हो उस कीबोर्ड का भी आप प्रोटेक्टर लगाओ, फिर उसके ट्रैक पैड का लैमिनेशन कराओ, फिर उसको बंद करके उस पूरे का भी आप प्रोटेक्टर, आई मीन दिस इज गेटिंग आउट ऑफ हैंड्स, तो दिस इज वेरी एक्सपेंसिव। तो ये एक डेफिनेटली एक लास्ट प्रॉब्लम मुझे इसके अंदर लगी। सो ओवरऑल आई एम लविंग दिस, बट विद अ होल इन माई पॉकेट। ओके, सो हमने इसकी अनबॉक्सिंग वीडियो देख ली, हमने इसके अंदर क्या अच्छी चीजें हमने वो देख ली, इसके अंदर क्या बुरी चीजें हमने वो देख ली।
So, answer to your question, should you spend your hard earned 27,900 rupees on this keyboard? The answer is yes. I mean, शायद ये ऐसी चीज है जो कि आप दिमाग से नहीं, आप ये दिल से लोगे, एंड लेने के बाद आपको शायद लेने से पहले इसकी यूटिलिटी नहीं समझ आएगी, बट वंस यू विल बाय दिस देन यू विल गेट टू नो व्हाट ऑल यू कैन डू विद दिस. मेरे ऑफिस का काम काफी आसान हो गया है. अगर मेरे पास कल को मेरा मैक नहीं है टेम्परेली, तो 70 to 80% ऑफ माई टास्क टेम्परेली कैन बी डन ऑन दिस आईपैड. एंड प्लस ओवरऑल जो ये वो है ना टेस्ट ऑफ फ्यूचर लेना, अगर आप एक अर्ली टेक अडॉप्टर हो तो इट इज डेफिनेटली वर्थ योर मनी. आई मीन आई एम ट्रूली एंजॉइंग दिस. ठीक है, मान लिया ये महंगा है, बट ट्रस्ट मी दिस इज वर्थ एवरी सिंगल पेनी दैट यू हैव स्पेंट. और प्लस अभी फ्लिपकार्ट बिग बिलियन सेल और अमेजॉन ग्रेट इंडिया सेल आने वाली है, तो लेट्स सी अगर उसके अंदर हमें कोई ऑफर्स मिल जाते हैं देन यू शुड डेफिनेटली ग्रैब इट. बट उसके बाद भी इफ यू वांट टू सेव ऑन योर मनी एंड यू वांट मोर प्रोटेक्शन देन डेफिनेटली लुक फॉर लॉगिटेक कॉम्बी टच iPad Magic Pro कीबोर्ड. वो इसका बहुत एक अच्छा ऑल्टरनेटिव है. मेक श्योर कि बस आप स्मार्ट कनेक्टर के साथ वाला लो. डू नॉट बाय दोज स्टूपिड ब्लूटूथ वाले कीबोर्ड्स एंड ट्रैक पैड्स फॉर द iPad. दे आर नॉट वर्थ इवन अ सिंगल पेनी. अब आप मुझे बताओ कि क्या आपको ये कीबोर्ड वर्थ लगा भी कि नहीं, एंड डू यू थिंक किसी को इतने सारे पैसे बस एक एक्सेसरी पे स्पेंड करने चाहिए? डू लेट मी नो एवरीथिंग दैट्स गोइंग इनटू योर माइंड in the comment section below. And if you liked this video, then like this video and do not forget to subscribe to AJ9017. This is Ayush. You are watching AJ9017. Stay connected.